हेलो गाइस। आई होप आपका GOA IT का रिज़ल्ट अच्छा रहा होगा। और जैसा कि आप जानते हैं टाइपिंग टेस्ट उसके लिए शुरू हो गए हैं और 14 जुलाई से शुरुआत हो चुकी है टाइपिंग टेस्ट की। अभी भी बहुत सारे लोगों के मन में डाउट बना हुआ है रिगार्डिंग टाइपिंग टेस्ट कि वहाँ पे कितना टाइम मिलेगा, कितने एरर्स आप कर सकते हो, कितने एरर्स अलाउड होते हैं और आप कितने स्ट्रोक्स करने पर आपकी 30 की स्पीड आती है। तो मैं आपके सारे डाउट सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये जो इवैल्यूएशन स्कीम है ये हमीरपुर बोर्ड का ऑफिशियल इवैल्यूएशन स्कीम है रिगार्डिंग टाइपिंग टेस्ट। तो इसमें आपको बताया गया है कि आपको जो टाइम अलॉटेड होगा वहाँ पर वो 10 मिनट्स होगा और जो आपकी क्वालिफाइंग स्पीड है वो 30 वर्ड्स पर मिनट रहेगी। और इसमें जो एरर एडमिसिबल कहे गए हैं वो है 5% ऑफ टोटल वर्ड्स टाइप। और एरर्स ओवर एंड अबव एडमिसिबल एरर्स आर पेनलाइज्ड, वो है 10 स्ट्रोक्स और 2 वर्ड्स पर एरर। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपके वर्ड्स किस तरह से काउंट होता है कि आपने कितने वर्ड्स टाइप किए हैं। तो वो आपके हर एक जो आप 5 स्ट्रोक्स टाइप करते हो, स्पेस भी उसमें इंक्लूडेड होता है, वो आपका एक वर्ड माना जाता है। हर एक 5 स्ट्रोक जो आप मारते हो वो 1 वर्ड है, ठीक है। तो फिर आपका जो नेट स्पीड निकलेगी वो निकलेगी, जैसे आपने टोटल ग्रॉस वर्ड्स जो भी आपने जितने भी आप स्ट्रोक्स टाइप करते हो अपॉन 5 जो होता है वो आपके ग्रॉस वर्ड्स होते हैं, माइनस। तो फिर आपको जो पेनल्टी होगी, जैसे आपके 10 स्ट्रोक्स पर एरर माना जाएगा जब आप 5% के बाद, पेनल्टी ऑफ एरर्स अपॉन टाइम, वो निकलेगी आपकी नेट स्पीड। तो फिर जैसे इसमें एग्जांपल दिया हुआ है कि अगर आपने टोटल वर्ड जो आपने 316 आपने वर्ड्स टाइप किए हैं और आपने मिस्टेक्स कमिट करी है 23, ओके। और उसके बाद जो आपके एग्जाम्प्ट हो जाएंगे मिस्टेक्स 5%, 316 का 5%, तो वो है 16 मिस्टेक्स आपकी एग्जाम्प्ट हो जाएंगी, तो बची कितनी 7 मिस्टेक्स, ठीक है। तो 7 मिस्टेक्स जो आपकी होंगी वो 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, हो गया 14, क्योंकि 2 वर्ड्स पर एरर मानते हैं हम, ठीक है। तो फिर वो टोटल वर्ड से हम माइनस कर देंगे, 316 माइनस 14 कर देंगे अपॉन जो आपको टाइम गिवन होता है। तो आपकी नेट स्पीड निकल गई 30.2 WPM। जैसे यहाँ पे एक और एग्जांपल दिया हुआ है कि आपने मान लो वर्ड्स टाइप किए हैं 316, उसके बाद आपने मिस्टेक्स कमिट करी है 30, और फिर आपकी जो एग्जाम्प्ट होंगी वो उसकी 5% मतलब 16, तो आपकी टोटल मिस्टेक्स कितनी बच गई 14। और हर एक मिस्टेक का आपके 2 वर्ड्स माइनस हो जाते हैं आपकी स्पीड से, तो फिर वो मल्टीप्लाइड बाई 2 28 हो गया। और आपकी नेट जो वर्ड्स टाइप की है माइनस जो मिस्टेक्स है 28 अपॉन 10, तो फिर भी कितने आ गया आपका 28.8, 20